अस्सलामुअलैकुम प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। आपका भाई ज़ीशान आपके लिए एक बहुत ज़बरदस्त वीडियोस लेकर आया है। इस वीडियोस के अंदर हमारा जो मेन काम है, हमारे पास जो घरों में नॉर्मल सीलिंग फैन इस्तेमाल होते हैं, रेगुलर चलते हैं, इसको हमने सोलर पे कैसे तब्दील करना है। एक नंबर 2 पे इसको करने का फ़ायदा क्या है। नंबर 3 पे है कि अगर हम सोलर एसी फैन को एसी डीसी में बनाते हैं तो इसके में बिल में कोई फर्क आएगा या नहीं। नंबर 4 पर आपको जबरदस्त मालूमात मिलेगी जो आपके बहुत काम आएगी। अगर आपके पास इस तरह के पुराने सीलिंग फैन लगे हैं जो बिजली के ऊपर चलते हैं, अगर आप उसको सोलर में बना लेते हैं एसी डीसी पे, एक तो आपके बैटरियों का बैकअप ज्यादा होगा। उसकी वजह यह है कि जब हम एसी फैन जब चलाते हैं, हम सोचते हैं कि हमारे पास सोलर सिस्टम लगा है, फ्री की बिजली है, हम इस्तेमाल करें। नहीं, जब आप उसका बैकअप ज्यादा बनाना चाहते हैं, उस सूरत में आपको अपने फैन भी चेंज करने पड़ेंगे। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है करने या नहीं। मेरा काम है आपको जस्ट समझाना, ठीक है। ये पंखा 110 से लेके 120 वाट तक चलता है, सीलिंग फैन। ये आप इसकी कंडीशन देख लें। इस टाइम ये 220 के ऊपर है। इसको मैंने खोल के रख दिया ताकि वीडियो ज्यादा लंबी ना हो, ठीक है। जब आप इसी फैन को एसी डीसी में तब्दील करेंगे तो ये अपना 35 40 45 वाट के ऊपर चलेगा। और इस पंखे की जो पायदारी है जो मार्केट से मिलता है उसकी निस्बत ये 100% ओरिजिनल होगा। और ये बॉडी भी आपकी वजनी होगी। आपको जो मार्केट से 5-6 हजार का पंखा मिलता है वो सिर्फ कचरा है, ठीक है। आपको नहीं पता कि उसके अंदर क्या चीज लगी है, कौन सा स्टेटर है, क्या चीज है। ये आप जब अपने हाथ से बनाओगे तभी आपको पता होगा कि हमने इसको खुद तैयार किया है, इसके अंदर हमने ये चीज लगाई है, ठीक हो गया। अभी हमने इसको बनाना कैसे है, आपके माइंड में सवाल होगा, यार ये पंखा तो हम बनाने की सोच रहे हैं तो इसका सामान कहाँ से मिलेगा। सामान हमारे पास अवेलेबल है। वीडियोस के ऊपर हमारा व्हाट्सएप का नंबर आ रहा है, ठीक है। नहीं पता तो नंबर नोट कर ले। अक्सर दोस्तों के यही कमेंट्स होते हैं कि आपका नंबर क्या। 032071722231, ये मेरा व्हाट्सएप का नंबर है। यूट्यूब पे वीडियोस की डिस्क्रिप्शन में जाएंगे, टिकटॉक का लिंक मिलेगा, उसको फॉलो कर ले। उसमें डेली अपडेट मिलती है। उसके ऊपर हम आने वाले दिनों में बलिनो मोटर के ऊपर काम कर रहे हैं, उसके साथ एयर कूलर के ऊपर भी काम कर रहे हैं। वो हम जो हमारा एयर कूलर होगा उसके लिए हमने एक्स्ट्रा सप्लाई तैयार किया। जो बंदे तो मुझे टिकटॉक पे फॉलो कर चुके हैं उनको तो पता ही होगा, जिनको नहीं पता वो फॉलो कर ले, आप वीडियो देख ले, आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। बात है हमारी सीलिंग फैन की, 220 को 12 वोल्ट में कैसे चेंज करें। हाउ टू चेंज एसी फैन इनटू BLDC। आए आपको मैं दिखाता हूँ। पंखा खोल लिया, आसान काम है। एक पेचकस, एक प्लास और एक हथौड़ी होनी चाहिए आपके पास, ठीक है। ये पंखा मैंने खोल लिया था पहले ही, वीडियोस लंबी ना हो। ये सारी चीजें, राड बन गया, ये साइड पे कर दिया। ये इसका स्टेटर हमने निकालना, ये भी साइड पे हो गया। मेन काम है हमने इसका ये कड़ा निकालना है। कड़े की जगह पे हमने इस्तेमाल करना है ये वाला मैग्नेट, ठीक है। मैग्नेट को कैसे, ये कड़ा कैसे निकालना है, अक्सर दोस्तों को ये इसकी समझ नहीं आती। ऊपर चोट मारेंगे ये नीचे जाएगा, साइड पे मारोगे ये ऊपर आएगा, ऊपर मारोगे नीचे जाएगा, ये अपनी जगह छोड़ देगा, ये आराम से निकल जाएगा। ये देखें, फिर उसके बावजूद भी ना निकले तो आपने जो है ना इसको गर्म कर लेना, इजीली निकल जाएगा। मैं आपको निकाल के दिखाता हूँ। आराम आराम से चोट मार के आप इसको निकाल लो। ये देखें, ये कड़ा मारा निकल गया। ये हमारी स्क्रैप है। इसकी जगह पे हमने ये मैग्नेट लगाना है। मैग्नेट को उल्टा लगा ले, सीधा लगा ले, जिस तरह मर्जी आप लगा ले। इसका कोई भी उल्टी सीधी साइड कोई नहीं, दोनों साइड से एक ही काम होगा इसका, ठीक है। इस तरह आपने इस मैग्नेट को लगा लेना। ये देखें, ये हमारा मैग्नेट हो गया इसमें फिट। इसके बाद हमने ये वाला स्टेटर निकालना है। उसका तरीकाकार आप डिटेल से वीडियोस देखा करें तो आपको समझ आए। गलत कमेंट्स नहीं करना, समझ ना लगे तो वीडियो छोड़ के चले जाएं। कमेंट्स नहीं करना। अच्छी चीज बताने वाला बंदा हमेशा गंदा होता है, ठीक है। हर चीज आपको दिखाते हैं, उसके बावजूद आप इस तरह के कमेंट्स करें तो आपकी मर्जी है, ठीक है। अभी हमने इसका स्टेटर निकालना है। हम चलते हैं अपने पुराने टेबल पे, इंशाल्लाह वहां पे आपको इसकी फिटिंग दिखाते हैं। तो इसका सबसे पहले हमने इस स्टेटर को बाहर निकालना है। स्टेटर को निकालने के लिए आपने इसका जो है ना कोई पेचकस वगैरह लेके कवर उतार लें।
कवर उतारने के बाद आपने जब इसकी फिटिंग करनी है ना, वो सारी डिटेल आपको मैं बता दूंगा इंशाल्लाह। आप एक बार ही फिटिंग करेंगे, आपका काम। ये लो, ये हमने इसको बाहर निकाल लिया, ठीक है। अभी जो हमारा मेन काम है, हमने ये हमारी स्क्रैप होगी, ठीक है। और एक्सल निकालने का जो आसान तरीका है, मेरे पास तो प्रेस मैंने तैयार किया, मैं तो उसी के ऊपर निकालता हूँ, मगर मैं आपको मशवरा दे देता हूँ कैसे निकालना। ये देखें, ये कौन ले लेनी आपने, ऐसे रख लेना इसको। ये देखिए, ये बिल्कुल नीचे चली गई है ऐसे। इसके ऊपर आपने बैरंग लगा लेना है जो इसके नीचे लगा हो, ठीक है। इस तरह बैरिंग लगाना है। बैरिंग लगाने के बाद आपने बड़ा हथौड़ा लेना है, ठीक है। बड़े हथौड़े के साथ आपने इसके ऊपर चोट मारनी, तो इंशाल्लाह आपका जो है अपना जो एक्सल है वो आपका नीचे की तरफ चला जाएगा और आराम से निकल जाएगा। बड़ा हथौड़ा लेके आपने इसके ऊपर चोट मारनी है जोर से, तो ये आराम से निकल जाएगा, ठीक है। जब आपने इसको लगाना है, उसी तरह आपने ये बैरिंग निकला होगा आपका, आपने ऐसे रखना है ऊपर, फिर बैरिंग लगा के, कोई भी बैरिंग लगा लें। बैरिंग लगाने के बाद आपने इस तरह के दो पाइप ले लें, ऊपर रख के आपने बड़े हथौड़े के साथ चोट मारनी है, तो ये एक्सल नीचे चला जाएगा। इसके बावजूद भी आपको समझ ना है तो ये गुटका बना ले, इसमें सुराख कर ले, सारे काम आपके इसी में हो जाएंगे। इस तरह ये देख लें। इस तरह निकालने का ये फायदा है कि आपका स्टेटर बच जाएगा, आप किसी और को लगा के दे सकते हैं। मैं शुरू शुरू में यही इस्तेमाल करता था, ठीक है। अभी हमने इसका एक्सल जो है ना, ये बाहर निकालना है, तो मैं इसको एक्सल को निकाल लेता हूँ। मेरे पास मशीन पड़ी है, उसके ऊपर निकाल लेता हूँ, ठीक है। तो आपको दिखा देता हूँ। ये मैंने एक बैरंग प्रेस तैयार किया हुआ है, ठीक है। इसके साथ आप बैरंग निकाल भी सकते हैं, लगा भी सकते हैं, कोई भी चीज हो, आप उसका एक्सल वगैरह भी निकाल सकते हैं। बेसिकल मैं इसको ज्यादा एक्सल के ऊपर ही काम करता हूँ। एक्सल को निकालने के लिए इसको इस्तेमाल करता हूँ। बिल्कुल आसान है और इजीली बन जाता है, ठीक है। इस तरह हम इसको रखेंगे, ठीक है। उसके बाद इसके ऊपर हम ये लगाएंगे एक्सल, और ये ले, हमारा जो एक्सल था वो बाहर निकल चुका है, ठीक है। और ये हमारा एक्सल और ये हमारा स्टेटर, ये स्क्रैप बन गई, ठीक है। अभी हमने जो काम करना है, इसके निस्बत हमने इसके अंदर सोलर वाला स्टेटर लगाना है। ये वाला स्टेटर है, ठीक है। ये 12 वोल्ट का स्टेटर है, ये हमने इसके अंदर लगाना है। अभी देखें, बड़े काम की बात है, ये देखें, ये बिल्कुल एक्सल बारीक है और इसमें जो है ना ये लूज है। ये आप देख रहे हैं, आपके सामने है। अभी आपने करना क्या है, ये देखें, आसान जो हल है वो मैं आपको बता देता हूँ। आपने इसके ऊपर ना, मैं करके दिखाता हूँ आपको, ऐसे समझ नहीं आएगी। ये लेके रेती इसके ऊपर मारनी, अगर ना हो आपने पंच करना है, कील ले लें लोहे का या स्टील का, इसके ऊपर ऐसे मारते जाएंगे तो ये पंच हो जाएगा। इस तरह पंच कर लेना है, ठीक है। अभी भी थोड़ा सा लूज है, ठीक है। इस तरह आपने पंच करना है। पंच करने के बाद आपने जो है ना, इसको ऐसे ही लगाना है। मैं इसको थोड़ा सा और पंच कर लूं ताकि ये आराम से इसके अंदर लग जाए। इसको मैंने ना कील के साथ पंच किया था, ये देख लें, ठीक है। ज्यादा पंच किया है मैंने।
अभी ये देखें, अभी ये बहुत मोटा हो गया एक्सल पंच करने से। लगाने में आपने इसको जब लगाना हो ना, इसको आप सिलिकॉन या मैजिक लाजमी लगा लें, क्योंकि मैजिक के बाद ये है ना ये फुल टाइट होगा। अगर मैजिक नहीं लगाओगे ना ये लूज रहेगा, तो मैजिक के साथ जो है ना ये समझ लें कि लोहा बन जाएगा। मैजिक लाजमी लगाएं आप। मैजिक नहीं पड़ी तो यार आप कोई भी चीज लगा लें, ग्लू लगा लें, वो भी सही है। बस आपने ये देखना है कि ये लूज ना रहे, क्योंकि आपने एक बार ही काम करना है, बार बार काम नहीं करना। कोई भी काम हो आपने उसकी शुरुआत करनी है और एंड तक आपने उसके ऊपर ओरिजिनल काम करना है। हमारे पास कस्टमर आते हैं, हम उनको अल्हम्दुलिल्लाह 100% फिटिंग करके देते हैं और वो आगे जाके और भी कस्टमर भेजते हैं हमको। ठीक है, ये देख लें मैजिक लगा के अभी हमने ये खराब बैरंग लगा लिया हमने। ठीक है, उसी तरह हम इसको दोबारा ये ले भाइयों, हमारा एक्सल जो है ना इसमें लग चुका है। ये देख लें बिल्कुल सीधा घूम रहा है। इसके बाद जो है ना हमने इसके कनेक्शन करने हैं। वो कैसे करने हैं, ये 3 वायरें ले लें आप, चाहे आपको जो भी स्टेटर मिलेगा ना, इसमें 2 एक कलर की वायर होगी, एक एक कलर की वायर होगी। ठीक है, इसको हमने जो हमारा राड होता है वहां से गुजार के, सबसे पहले तो मैं इसका बैरिंग निकाल लूँ, क्योंकि मैंने इसके अंदर नया बैरिंग लगाना है। ये हमारी लीडें वगैरह निकल चुकी हैं। ठीक है, इसके 6 अपना 3 सेट हैं, 3 सेट के 12 कोयल हैं। 3 सेट के हमने अंदर मिला दिए और 3 को हमने बाहर ले आए हैं। ठीक है, अगर आपको इसकी वाइंडिंग का फार्मूला नहीं पता वो कैसे करनी है, तो इंशाल्लाह आप कमेंट्स कर दें, तो नेक्स्ट वीडियो वाइंडिंग फार्मूले के ऊपर बना देंगे, आपको मज़ीद इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। अभी हमने ये सारे काम कर लिए। ठीक है, ये हमारा एक्सल निकल भी गया, इसमें फिटिंग भी हमने कर ली, इस लीडें भी निकाल ली। अभी हमारा जो है ना इसके दूसरा जो काम वो हमने क्या करना है, इसका जो ये कड़ा है ना, ये हमने इसको टाइट करके लगा लेना है तो वैसे ये टाइट ही, इसको मैजिक लगा देंगे तो ये जाएगा नहीं, मगर मैं इस तरह का काम नहीं करता और आपने भी ये काम नहीं करना। ठीक है, आपने 0 नंबर की वाशर ले लेनी है जो बिल्कुल बारीक होती है। ठीक है, वो आपने ना इसके साइड में लगाते जाना है। ठीक है, उसका लगाने का फायदा पता क्या है, आपका जो स्टेटर है ना वो मैग्नेट के साथ रगड़ भी नहीं खाएगा और बिल्कुल सही घूमेगा। मैं इसकी साइड पे जो है ना ये वाशले वगैरह लगा लूं, ताकि यार मजीद वीडियो लंबी ना हो।
मैजिक वगैरह लगा लेनी है साइड पे वाशल दे के, ताकि मैग्नेट जो है ना आपका लूज ना हो। ठीक है, उसके बाद आपने अक्सर देखा होगा कि आपके बैरंग जो है ना वो क्लिक क्लिक की आवाज़ आती है। उसकी रीज़न ये होती है कि जब आपका फ़ैन चलता है ना तो बैरंग आपका स्लिप होता है। तो इस सूरत में आपने कोशिश करनी है कि बैरंग वगैरह जो है ना वो रिप्लेस कर दें। 100 रुपए की बात नहीं होती, चीज़ आप आपकी एक बार ही बनेगी, इंशाल्लाह बार बार नहीं बनेगी। बैरंग आपने अगर कोई मसला हो ना तो बैरंग भी आपने रिप्लेस कर देना है। ठीक है, हम अपने कस्टमर को, आने वाले जो हमारे पास कस्टमर होते हैं, ठीक है, तो मैं तो उनको फ्री में तब्दील करके दे देता हूँ। ये देखें, इसमें आवाज़ आ रही है। अगर हम इसको तेल लगा देंगे ये तो सही होगा, मगर फ़ायदा नहीं है। नाम बनाना बहुत मुश्किल है, ख़राब करने का तो 1 मिनट में ख़राब कर लो। बैरंग अच्छी क्वालिटी के लगाएं, ताकि रोज़ रोज़ ये आप चेंज नहीं करोगे, आपने एक बार ये काम करना है। ठीक है। मैजिक लगा लेनी है, बैरंग को, मैग्नेट को अच्छी तरह से साफ कर लेना। अभी मैं इसको फिट कर लेता हूँ मशीन के ऊपर ही। तो अगर मशीन ना हो तो नीचे वाला अपना मैग्नेट लगा के, स्टेटर लगा के, ऊपर वाला भी कवर लगाना है। फिर आपने मैजिक को मैग्नेट को ना 15-20 मिनट के लिए छोड़ देना, ताकि जिसकी जो मैजिक है ना वो आराम से वो सूख जाए, वो अपनी जगह से जगह छोड़े ना। पंखा देख लें, अभी मैं इसकी फिटिंग कर लेता हूँ मशीन के ऊपर। मैं फिटिंग करके आपको इसकी जो कनेक्शन है वो भी आपको दिखा देता हूँ। ये इसकी फिटिंग वगैरह कर ली है मैंने कंप्लीट। तो इंशाल्लाह अभी आपको इसके साथ हम कार्ड भी लगाते हैं। कार्ड लगा के इसको चेक करके आपको चला के दिखाते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम इसके जो आपके जहन में जो सवाल होंगे, काफ़ी सारे सवाल होंगे, हर सवाल का एक ही जवाब होगा मेरे पास कि मैं आपकी हर कमेंट्स के ऊपर वीडियो लाजमी बनाऊंगा। आपके सवाल होंगे कि सर आपने इसके आरपीएम नहीं चेक करवाएं, दूसरे नंबर पे आपने इसकी वाइंडिंग नहीं दिखाई, तीसरे नंबर पे आपने इसके वाट नहीं चेक करवाएं। ये भी काफ़ी लंबी वीडियो हो चुकी है, तो काफ़ी दोस्त भाग जाते हैं, तो मैं उनको भगाना नहीं चाहता। मैं इसके 2 पार्ट बना लूँगा। एक हमारा आज का बन गया, ठीक है। दूसरे पार्ट के अंदर इंशाल्लाह, ये पार्ट नंबर 1 है, पार्ट नंबर 2 के ऊपर हम इसके जो आरपीएम है वो आपको चेक करवाएंगे, ठीक है, ब्लेड लगा के। और इसके अम्पेयर वगैरह चेक करवाएंगे सोलर के ऊपर और वापडा के ऊपर। तीसरे नंबर पे आपको इसकी कैलकुलेशन मिल जाएगी। तो आप मुझे इसी तरह फॉलो करते रहें प्लीज़। आप दोस्तों की मोहब्बतों का बहुत बहुत शुक्रिया। अब ये कनेक्शन समझ लें, ये 2 पोर्शन वाला कार्ड है, एक डीसी की, एक एसी की, और ये 3 हमारी मोटर के बन गए। ठीक है, सबसे पहले तो हमने इस कार्ड को रिमोट के साथ कैसे कनेक्ट करना है, तो मैं आपको वो भी दिखाता हूँ। नदीम भाई, इधर नीचे चार्जर पड़ा है, वो देना। आप इसको 12 वोल्ट सप्लाई दे के रिमोट को कनेक्ट कर लें, या 220 की सप्लाई दे दें, कोई टेंशन नहीं। ठीक है, इसको मैं 12 वोल्ट सप्लाई दे के इसका रिमोट एक बार कनेक्ट कर लूँ, उसके बाद जो कनेक्शन है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। ठीक है, जब इसमें बेल की आवाज़ आएगी उसके बाद आपने ये वाईफाई वाला बटन प्रेस करना है। ठीक है, तो अभी इसके हम कनेक्शन करेंगे। मोटर की 3 तारें हैं, सर्किट की 3 तारें हैं, एक एक करके मिला दें। कलर को मैच नहीं करना आपने। जब आपके पंखे के चक्कर सीधे हैं तो आपने टेप करनी है, अगर उल्टे हैं तो 2 तारों को एक दूसरे के साथ तब्दील करना है। ठीक है, आसान इसका हल यही है।
ये देखें, ये बिल्कुल बे आवाज पंखा, ओरिजिनल फिटिंग, किसी किस्म का फॉल्ट नहीं, 100% ओरिजिनल फिटिंग के साथ हमने इसको तैयार किया है। बे आवाज पंखा है, किसी भी किस्म का कोई मसला नहीं है इसके ऊपर, ठीक है। और इसी तरह आप हमें फॉलो करते रहें, हम आपकी रिक्वायर के ऊपर वीडियो बनाते रहेंगे। आपके कमेंट्स के ऊपर हम बैठे हुए हैं, ठीक है। आपका जो कमेंट्स आता है तो उसके साथ हम बहुत खुश होते हैं। आपकी मोहब्बतों का बहुत बहुत शुक्रिया, सारी चीज़ें आपके साथ शेयर हो चुकी हैं। नेक्स्ट हमारा जो काम है राड लगाना, इस कार्ड को लगाना। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में ये पंखा चेक कर लें, आप कोई भी निशानी लगा लें, आपके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में इस पंखे के हम आरपीएम, इसके वाट, इसके अम्पेयर वगैरह जो भी चीज़ है ना, इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में आपको कैलकुलेट करके बताएंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।